subscribe to my channel and hit the bell icon so that you get notified first for all my new videos. अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू टेस्टी बुक। आज हम बनाने जा रहे हैं अचारी चिकन, जो बहुत ही आसानी से तैयार हो जाता है और बहुत ही लजीज लगता है। तो चलिए देखते हैं इसके लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। चिकन लिया है हमने 1 किलो, प्याज 2 मीडियम साइज के, 5 से 6 अदद टमाटर, अदरक लहसुन का पेस्ट 3 टेबलस्पून, हरा धनिया, कुटी लाल मिर्च ½ टीस्पून, हल्दी पाउडर 1 टीस्पून, नमक हस्बे जायका, गरम मसाला 1 खाने का चम्मच, हरी मिर्च का पेस्ट 2 खाने के चम्मच, अजवाइन 1 पिंच, सूखे धनिया का पाउडर 1 खाने का चम्मच, सौंफ हमने ली है ½ टीस्पून, 2 अदद सब्ज़ इलायची और 1 पिंच मेथी दाना। अचार हमने लिया है इसमें 2 टेबलस्पून, कसूरी मेथी 1 टीस्पून और घी 1 कप। सबसे पहले एक फ्राई पैन लें और उसके अंदर सौंफ, इलायची, मेथी दाना, अजवाइन और गरम मसाला डालकर उसको ड्राई रोस्ट कर लें। 10 सेकंड के लिए इसको कुक करें। जब हल्की हल्की सी महक आने लगे तो इसको अलग प्लेट में निकाल लें। तकरीबन 10 मिनट में तमाम मसाले ड्राई रोस्ट हो चुके हैं, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। अब हम इनको अलग प्लेट में निकाल लेंगे। अब एक कुकिंग पॉट में ऑयल डालें, ऑयल या घी जो भी आप इस्तेमाल करें, और उसके अंदर प्याज डाल दें। प्याज को तब तक हमने फ्राई करना है जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए, मीडियम टू हाई फ्लेम पर। प्याज हल्का हल्का सोते हो जाए तो इस स्टेज पर आकर अगर आप इसके अंदर नमक ऐड कर देंगे तो प्याज जल्दी से गोल्डन ब्राउन हो जाएगा। हमने नमक ऐड कर दिया है जो हमने करी में यूज़ करना था। तो प्याज हमारा हल्का गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इसके अंदर लहसुन और अदरक का पेस्ट ऐड कर देंगे और इसको तब तक पकाएंगे जब तक लहसुन अदरक का कच्चापन दूर ना हो जाए। का पेस्ट अच्छे से ब्राउन भी हो चुका है, उसका कच्चापन दूर हो चुका है। अब इसमें 2 से 3 टेबलस्पून पानी ऐड करेंगे और इसको अच्छे से एक दफ़ा मिला लें और 10 से 20 सेकंड के लिए इसको अच्छे से कुक कर लें मीडियम टू हाई फ्लेम पर। अब इसमें जो हमने ड्राई रोस्ट करके मसाले रखे थे वो ऐड करेंगे, साथ ही साथ सूखा धनिया भी ऐड कर देंगे और इसको मिक्स कर लें। इसको 10 सेकंड के लिए पकाएं। दो से 3 हमने हरी मिर्चें ली थी, उनका हमने पेस्ट बना लिया था। अब वो ऐड कर दें इसमें और इसको मिक्स कर लें मीडियम टू हाई फ्लेम पर। तकरीबन 10 सेकंड के लिए इसको भी मज़ीद पकाएं। इसमें अचार ऐड कर दें, मिला लें इसे। अचार अच्छे से जब मिक्स हो जाए तो इसके अंदर थोड़ा सा पानी डालें, 2 से 3 चम्मच, और इसको अच्छे से मिक्स कर लें और फिर इसमें हम चिकन ऐड करेंगे। इसको 10 सेकंड के लिए पका लें। इस तरीके से मसाला हमारा बहुत अच्छा तैयार होता है। अगर हम बीच बीच में पानी डालते जाएंगे थोड़ा थोड़ा, इससे कलर भी बहुत अच्छा आता है।
अब चिकन ऐड कर दें इसमें। चिकन को तब तक पकाएं जब तक इसका कलर ना बदल जाए। मीडियम टू हाई फ्लेम पर मिक्स कर लें इसे। 3 से 4 मिनट हमने हाई फ्लेम पर चिकन को अच्छे से पका लिया है। अब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर कवर करके रख देंगे तकरीबन 3 से 4 मिनट के लिए। हो चुके हैं। अब हम इसमें कुटी लाल मिर्च और हल्दी ऐड करेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। मिक्स करने के बाद इसको 2 से 3 मिनट के लिए और कवर करके रख दें ताकि चिकन अच्छे से कुक हो जाए और मसाले भी अच्छे से पक जाए। चिकन अपने पानी में ही पक जाता है, लेकिन अगर आपको ज़रूरत महसूस हो कि चिकन अभी कच्चा है, उसका कच्चापन दूर नहीं हुआ, तो इसके अंदर आप थोड़ा सा पानी ऐड कर उसको कवर करके रख दें। तो हमारा चिकन अभी कच्चा था, तो हमने इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाला तकरीबन हाफ कप और इसको कवर करके हमने रख दिया है तकरीबन 15 मिनट के लिए लो फ्लेम पर। अगर आपको ज़रूरत नहीं है पानी ऐड करने की, आपका चिकन वैसे ही अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है, गल चुका है, तो आप उसको वैसे ही भून लें 5 से 6 मिनट के लिए हाई मीडियम टू हाई फ्लेम पर। तकरीबन 10 मिनट में पानी सारा हमारा ड्राई हो चुका है। अब हम इसको अच्छे से भून लेंगे जब तक मसाला तेल ना छोड़ दे। फिर इसमें हम हरा धनिया ऐड करेंगे और 5 सेकंड के लिए और पका लेंगे। हरा धनिया ऐड करने के बाद इसको कवर करके रखते हैं तकरीबन 5 से 10 सेकंड के लिए ताकि हरा धनिया का टेस्ट तमाम मसाले में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो चिकन अच्छे से गल चुका है और मसाला भी अच्छे से भून चुका है, इसका तेल भी निकल आया है, तो हमारी डिश रेडी हो चुकी है। तो इसको अब हम सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। अब इस पर हम ऊपर से कसूरी मेथी डाल देंगे। तो हमारी डिश रेडी हो चुकी है। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।